अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर से होंगे। आज एक प्रॉब्लम आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। हारमोनियम के अंदर मौसम की तब्दीली की वजह से एक प्रॉब्लम जो अमूमन आ जाती है, वो है साउंड बज़िंग करना। अमूमन जब मौसम तब्दील होता है या आप हारमोनियम काफ़ी अरसे के बाद जब प्ले करते हैं, तो उसमें जो साउंड है वो बज़िंग करने लग जाता है इसका। इसके सुर जो हैं वो थरथराने लग जाते हैं। अमूमन ये बेस वाले सुर में होता है। तो मैं आपको थोड़ा-सा इसका साउंड सुनाता हूँ, आपको आइडिया हो जाएगा कि बज़िंग किस तरह की होती है। आप चेक कीजिएगा। ये बिल्कुल ठीक वर्क कर रहा है। नेक्स्ट बटन चेक कीजिएगा। सुन रहे हैं? ये प्रॉब्लम अक्सर हारमोनियम के अंदर आ जाता है, मौसम की तब्दीली की वजह से ज़्यादातर ऐसा होता है, या हारमोनियम को आप काफ़ी दिनों बाद यूज़ करें तो ऐसी ये प्रॉब्लम आती है। मैं आपको बताता हूँ कि इसको खुद से कैसे ठीक करते हैं। अच्छा, आपने सबसे पहले अपने हारमोनियम की ये जो पट्टी है ये उतार लेनी है। मैंने वैसे पहले से खोल के रखी है, आपने यहाँ और यहाँ इसके दो पेच होते हैं, इसको खोल लेना है। और उसके बाद फिर आप यहाँ आ जाए। मैंने ये पहले से लूज़ कर लिए ताकि वक्त बचे। एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। इसको आपने खोल लेना है और इस तरह करके आपने हारमोनियम उठा लेना है अपनी तरफ। ये आपका रीड बोर्ड है, चेक कीजिए। अच्छा, आप प्रॉब्लम जो है वो दूसरे बटन में आ रही थी, तो आपने चेक कर लेना है कि ऊपर वाली लाइन में प्रॉब्लम है या नीचे वाली लाइन में प्रॉब्लम है। पहले ऊपर वाली लाइन चेक कर लेते हैं। आपने किस तरह का टूल बना लेना है खुद से, मार्केट से ऐसी चीज़ नहीं मिलती, आपने खुद से तैयार करनी है। आप पहले ऊपर वाली लाइन चेक कर लें, ये बिल्कुल सही साउंड कर रही है। अब नीचे वाले को चेक कर लेते हैं इसी तरह। तो प्रॉब्लम नीचे वाली लाइन में है। प्रॉब्लम ये है कि कोई चीज़ इसके साथ टच हो रही है। ये जो इसकी ज़ुबान है, जो इसकी, ये इसके साथ, इसकी बॉडी के साथ टच हो रही है, जिसकी वजह से ये वाइब्रेशन कर रही है। ये देखें। अब जो सही है वो किस तरह से साउंड करते हैं, ये देखिए। लेकिन ये कैसी आवाज़ कर रही है, गौर से सुनिएगा। तो इसको फिक्स कैसे करना है, हम ये देख लेते हैं। अच्छा, आपने पहले ये चेक करना है कि इसकी ये जो ज़ुबान है ये किस तरफ टच हो रही है बॉडी के। तो आप ज़रा गौर करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ये किस तरफ टच हो रही है। आप खुद से सेंस करेंगे अपने हाथों की मदद से ये किस तरफ टच होती है। तो इसके प्रॉब्लम इस साइड पे है। तो इसको थोड़ा सा यहाँ से ऐसे रगड़ लेंगे किसी चीज़ के साथ। अच्छा, एक इस तरह का एक टूल मिलता है जिसे रेती भी कहते हैं। ये चीज़ आप ले लेंगे और जो चीज़ टच हो रही है उसको हल्का सा रगड़ देंगे, ज़्यादा नहीं रगड़ना ताकि इसका सुर उतर या चढ़ ना जाए। तो हल्का सा उसको रगड़ लेंगे जो चीज़ उसके साथ टच हो रही है। आप चेक कीजिएगा। अब एक दफ़ा इसे चेक करते हैं साउंड बेहतर हुआ या नहीं। अच्छा, कुछ बेहतर हुआ है लेकिन अभी बिल्कुल ठीक नहीं हुआ। अब इसे दोबारा से चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। जी, अब चेक कीजिए। इसके काफ़ी ज़्यादा बटन ख़राब थे, मैंने वो ठीक किए हैं। ये इसका बटन ख़राब था। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। शुक्रिया।